ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا, اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام, نوجوان دوستو, بزرگوں اور بھائیوں, آج بتاریخ 7 رجب 1442 ہجری مطابق 19 فروری 2021 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں وہ موضوع ہے عورتوں کی آزادی یا عورتوں کی بے حرمتی کے تعلق سے اسلام کے اندر کیا احکامات ہیں اور کیا اصول اور قاعدے ہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس موضوع پر گفتگو ہوگی. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین اسلام کے کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے اور اس کے اوپر ڈٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ اس کے رسول کی تعلیمات کو اپنی زندگی کے اندر داخل کرنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. برادران اسلام, غیرت اور حمیت یہ انتہائی قیمتی چیز ہے. جس شخص کے کا ضمیر مردہ ہو جائے, اس کا خمیر مردہ ہو جائے, جس شخص کے آنکھوں کا پانی خشک ہو جائے, سوکھ جائے, جس انسان کی غیرت اور حمیت ختم ہو جائے, اس کی انسانیت اور یا اس کی مردانیت یا اس کی شجاعت اور اس کی بہادری بھی ختم ہو جاتی ہے. اسلام میں غیرت اور حمیت کا بہت بڑا رتبہ اور مقام ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اسی غیرت اور حمیت کی وجہ سے تقویٰ اور پرہیزگاری جہاں ہر جگہ اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار مقامات پر اتقوا اللہ اتقوا اللہ مومنوں کو خاص طور سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, حق تقاتہ, جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے, یعنی طاقت اور قوت بھر اللہ رب العزت سے ڈرو. دوستو اور بھائیو, اگر کسی راستے پر آپ کو کہہ دیا جائے کہ آپ اس راستے پہ چلیں اور اس راستے میں کھڈے ہوں, کنکڑ ہوں, پتھر ہوں, اس راستے پر کیل ہوں, کانٹے ہوں, خاردار جھاڑیاں ہوں, آپ اس راستے پر چلیں گے تو کیسے چلیں گے؟ لیکن آپ کو اس راستے پر ہی چل کر کے آگے پار ہونا ہے. تو ظاہر ہے ایک ہوشیار اور عقل مند آدمی جب اس راہ پہ چلے گا تو انتہائی احتیاط کے ساتھ, انتہائی خود کو, اپنے کپڑوں کو, اپنے جسم کو اذیتوں سے, تکلیفوں سے یا ان خاردار جھاڑیوں سے بچاتے ہوئے اپنے کپڑے, اپنے جسم کو سمیٹ کر بڑی احتیاط کے ساتھ اس راستے پر وہ چلے گا, کہیں اسے تاکہ کہیں اسے ٹھوکر نہ لگے, کہیں اس کے پیروں میں کانٹے نہ چبھیں, یا اس کے کپڑے خاردار جھاڑیوں میں اٹک کر کہیں پھٹ نہ جائے. اس طرح سے آدمی چلے گا. دوستو اور بھائیو, جنت کا راستہ بعین ہی اسی طرح سے ہے. حفت الجنت بالمکار, جنت کو ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دیا گیا ہے. ناپسندیدہ چیزوں سے گھیرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بظاہر وہ چیزیں بڑی ہی ناپسند نظر آئیں گی, آپ جو گھری ہوئی ہیں ان سے آپ کو کراہیت محسوس ہوگی, لیکن اذیت محسوس ہوگی, لیکن اگر آپ ان اذیتوں کو آپ نے
झेल लिया और आपने बर्दाश्त कर लिया और बड़ी इज्जत और आबरू के साथ आप उस रास्ते पे चलते रहे डट के, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो मंजिल जो आपकी सामने है वो जन्नतुल फिरदौस है। याद रखिए, जन्नत के राहों पर कोई फूल नहीं बिछाए गए, जन्नत की राहों पर कोई फूलों का सेज नहीं लगा हुआ है कि आप बड़े आराम के साथ जन्नत की राहों पर चले जाएंगे, हरगिज नहीं। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान के मुताबिक कि जन्नत को घेर दिया गया है परेशानियों से, अजियतों से, दुखों से, तकलीफों से। فبشر الذين آمنوا إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون, उन्हें खुशखबरी सुना दीजिए कि जिन्हें कभी मुसीबत पहुंचती है तो वो कहते हैं कि हम तो अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें पलट करके जाना है। أولئك عليهم صلوات من ربهم, यही वो सब्र करने वाले लोग हैं जिनके ऊपर अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है और अल्लाह की बरकतें नाज़िल होती हैं और यही लोग हिदायत याफ्ता है। أولئك هم المهتدون, और यही लोग सिराते मुस्तकीम पर। अज़ीज़ाने गिरामी क़द्र, आज का जो हम मुसलमानों का माहौल है पूरी दुनिया के अंदर, हर दौर में मुसीबतें रही हैं, परेशानियां रही हैं, शक्लें सूरतें तब्दील होती रहीं, मिकदार में कमी और बेशी होती रही, ज्यादती और कमी होती रही, लेकिन मिला जुला करके हम बड़े ही, जब से इस्लाम आया है तब से बहरहाल कशमकश में रहे हैं, सतीजाकार रहा है, अजल से ताइमरोज चिरागे मुस्तफ़ावी से शरारे बुलहबी, हमेशा शैतान की और ईमान वालों की कशमकश रही है, ईमान और कुफ्र की जंग किसी भी सूरत और शक्ल में हर दौर के अंदर रही है, हर दौर के अंदर अल्लाह को उसके रसूल को बुरा भला कहा जाता रहा है, दीन इस्लाम के खिलाफ शोशे और गलत फहमियां लोगों के दरमियान फरेब और धोखे दिए जाते रहे हैं, डाले जाते रहे हैं, दीन के ऊपर चलने वालों को गुमराह करने के नित नए ढंग और तरीके शयातीन और उसके कारिंदे इस दुनिया के अंदर अपनाते रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है। आज भी हम जिस माहौल में, थोड़ा हम इस माहौल में ओपन हो चुके हैं, बड़े हो चुके हैं, पहले वो बुराइयां किसी महदूद शहर या मुल्क तक होती थी, गांव बस्तियों तक होती थी, आज सोशल मीडिया और इन तरक्की याफ्ता दौरों में जहां पे वसाइल आलाम हैं, खबरें हैं और टेलीविजन हैं और मोबाइल्स हैं और बरकी रफ्तार के साथ, बर्क रफ्तारी के साथ चलने वाली ये तमाम सब फोटोज और तस्वीरें हैं, आपको पता है कि इसमें हमारी जिम्मेदारी बहरहाल बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। पहले ईमान की ताकत थी और कुफ्र भी और शर भी और फसाद भी कमजोर थे, लेकिन आज हमारे पास ईमान की कमजोरी है, ईमान की कमी है, लेकिन कुफ्र और शर और फसाद हमारी ईमानी ताकत से कहीं ज्यादा ताकतवर। ऐसे मौके पर हर मुसलमान को चाहिए कि वो अपना अपना जायजा लेकर और जन्नत का, अगर वो तलबगार है, अल्लाह की रजा और खुशनुदी का तलबगार है, अगर वो दीन इस्लाम का वाकई सच्चा वफादार है, अगर अल्लाह उसके रसूल का पक्का ताबेदार है और दावा करता है, तो उसे चाहिए कि तन मन धन हर एतबार से अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात के ऊपर डट जाए और जम जाए और आगे बढ़ता रहे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया के अंदर भी खैर व भलाई अता फरमाएगा, और जब वो इस कायनात से रुखसत होगा, अल्लाह से मुलाकात करेगा, तो अल्लाह भी उससे इंशाअल्लाह राजी और खुश होगा और उसे जन्नत में जरूर दाखिल फरमाएगा इंशाअल्लाह तबारक। इसलिए हमारी जिम्मेदारी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। आज मुख्तलिफ अंदाज और मुख्तलिफ तरीके से इस्लाम के इस किले के ऊपर बड़े बड़े पत्थर शकूक व शुबहात के और इत्तेहामात और बहतान के और इल्जामात के इस इस्लामी किले को तोड़ने के लिए बहाए जा रहे हैं, फेंके जा रहे हैं, किसी भी तरह से मुसलमानों को तंग किया जाए, मुसलमानों के घरों के अंदर सुराख करके, मुसलमानों के दरवाजों से दीवारें तोड़ करके, कहीं से भी दाखिल होकर के इनकी इज्जत आबरू को नीस्त नाबूद किया जाए। और आपको पता है कि इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ी कमजोरी औरत है, औरत जिसे ये दुनिया के लोग इसे खिलौना समझते हैं, औरत जो इस दुनिया की नजरों में एक खेल और कूद का जरिया है, यही नहीं हर दौर के अंदर
हर दौर के अंदर औरत को जलील समझा जाता रहा, कमतरीन समझा जाता रहा, उसे नहायत ही घटिया अंदाज में लोगों के सामने घटिया चीजों के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा, उसकी जिल्लत और रुसवाई हर दौर के अंदर मुसल्लम थी। यहां तक कि हमारे बर्रे सगीर के अंदर, हमारे मुल्कों के अंदर भी उस वक्त जब तक इस्लाम नहीं आया था, बल्कि इस्लाम आने के बाद भी बहुत से ऐसे मजाहिब थे, बहुत से ऐसे धर्म थे, और आज भी वो धर्म मौजूद है, वो मजाहिब मौजूद हैं, जहां औरत को जिंदा तौर जिंदा, अगर उसका शौहर मर जाता है तो औरत को उसके साथ सती होना पड़ता है, उसे भी जलाने का हुक्म दिया जाता है, चाहे उसकी शादी 24 घंटे पहले क्यों ना हुई हो, अभी वो कुंवारी ही हो, शादी हो गई, अगर शौहर मर गया तो उसके साथ उसे जलना पड़ता था। और आज भी बाज़ इलाकों में ये रस्म जारी है और इसे दीन समझा जाता है, इसे धर्म समझ कर करके इंसान, इंसानियत का दावा करने वाले, इंसानियत की तरक्की की बात करने वाले और दुनिया के अंदर अमन व सलामती की बात करने वाले, उनके धर्मों के अंदर ये जिल्लत आमेज रवैया और ये जिल्लत आमेज अकीदा और आस्था मौजूद है। अल्लाह ताला हम सबको ऐसे ईमान और अकीदे से महफूज रखे, ऐसे शर पसंदों से महफूज रखे। अजीजाने गिरामी, यही अरब की दुनिया थी जमाने जाहिलियत में, इसी अरब के अंदर जब इस्लाम नहीं आया था, ज़माने जाहिलियत का मतलब है वो जमाना जहां इस्लाम का वजूद नहीं था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बना करके नहीं भेजा गया था, इसी ज़माने जाहिलियत के ज़माने में, इसी अरब के अंदर गैरत और हमीयत के नाम पर औरतों को अभी पैदा हुई है, एक सांस भी उसने ना ली है, चंद सांसों के बाद ही उसे जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, बाप अपनी बच्ची को ले जाकर के कब्र के अंदर जिंदा दफन कर देता था या रेतों के अंदर दबा देता था। यूरोप हो, अमेरिका हो, उस वक्त के यूनान हो, उस वक्त के जो भी ममालिक दुनिया के अंदर रहे हो, रूमा हो, इटालिया हो, कहीं भी, इन सब जगहों पर इस्लाम में, इन सब जगहों पर औरत की तौहीन और बेइज्जती, और आज भी ईमान और अकीदे के नाम पर औरतों के साथ जो सुलूक किया जा रहा है, अल अमा वल हफीज। इस्लाम आया, इस्लाम ने औरतों को इज्जत अदा फरमाई, इस्लाम ने औरतों को रुतबा दिया, इस्लाम ने औरतों को मकाम अदा फरमाया और मोमिन और मोमिनात को एक एक स्टेज के ऊपर ला करके खड़ा किया, और इस्लाम ने कोई फर्क नहीं किया कि मर्द के लिए जन्नत है या औरत के लिए जन्नत नहीं है, या मर्द के लिए जायदाद है औरत के लिए जायदाद नहीं है, मर्द के लिए इज्जत है औरत के लिए कोई इज्जत नहीं, बल्कि इस्लाम ने औरतों को मर्दों की, अपने मानने वालों के मर्दों की नाक और उनकी इज्जत और आबरू करार दिया है। यही नहीं बल्कि उनकी इज्जत और उनकी इज्जत और उनकी इफ्फत और उनकी पाकदामनी को बचाने के लिए इस्लाम ने बाकायदे उन्हें हिजाब और पर्दे में रहने का हुक्म दिया है। वकरना फी बुयूतिकुन्ना का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया कि इस्लाम ने हुक्म दिया, क्या औरतों अपनी अपने अपने घरों के अंदर करार पकड़ो, अपने घरों के अंदर बैठो, वाला तबर्रुजना तबर्रुजल जाहिलिया, उस तरह से ना निकलो जैसे जाहिलियत के जमाने में बेपर्दा उड़िया या किसी भी हालत में जैसे निकलते थे, नहीं बल्कि अपने घरों में बैठो। ये इज्जत थी इस्लाम ने। इस्लाम ने अगर लड़कों को बाप के जायदाद में हिस्सा दिया तो औरतों को भी बहैसियत बहन, बहैसियत बेटी, बहैसियत बीवी, हर एतबार से मर्दों की जायदाद में औरतों को हिस्सा अता फरमाया है। यही नहीं बल्कि मर्द तो अपने बाप की कमाई में हिस्सा पाता है, जायदाद में हिस्सा पाता है, लेकिन औरत भाई के जायदाद में भी हिस्से का हकदार होती है, बाप के जायदाद में भी और हिस्सेदार होती है, अपने बेटे की जायदाद में भी औरत हकदार होती है, हकदार होती है जायदाद का। अलगरस कई तरफ से इस्लाम ने औरतों को हर एतबार से तहफ्फुज और बका अता फरमाया है। आज जो रुतबा और जो मकाम औरत को इस्लाम ने अता किया है, रब्बे ज़ुल जलाल की कसम है, किसी दीन और किसी मिल्लत और किसी धर्म और किसी मजहब के ऊपर ये मौजूद नहीं। अलबत्ता यह है कि इस्लाम ने आजादी का मुकम्मल तौर पर औरत को आजादी का हुक्म दिया है। हर मामले में औरत यकीनन बिजनेस कर सकती है। औरत यही नहीं बल्कि हमें, मैं अगर कहता हूं तो सिर्फ ये कहना नहीं है बल्कि हमारी तारीख और हमारी इस्लाम की सीरत के अंदर ये बातें मौजूद हैं कि औरत ने क्या क्या काम अंजाम दिए हैं, पर्दे के साथ, हिजाब के साथ अपनी इज्जत, अपनी इफ्फत और अपनी इस्मत को बचा करके इस्लाम ने हर मैदान के अंदर मुसलमान औरतों को दाखिल होने का हुक्म दिया है। चुनाचे यही नहीं कि इस्लाम, अब आप ये भी सोचिए कि इस्लाम ने
वैसे तो मैदाने जहाद में औरतों को और जाने का हुक्म नहीं दिया, लेकिन आपके जमाने में ऐसी भी औरतें थीं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाजत से मैदाने जहाद में भी शरीक होती थीं। और बाकायदे मरीजों का ट्रीटमेंट करना, मरीजों का इलाज करना, जख्मियों की मरहम पट्टी करना और उनके इलाज के लिए औरतें मुकर्रर हुआ करती थीं। इसी तरह मरीजों को पानी पिलाना और दीगर कामों के लिए औरतों को, और यही नहीं बल्कि मौका पड़ा है तो औरतों को तलवार उठाने का भी इस्लाम ने हुक्म दिया है। और हमारी हमारी इस्लामी औरतों ने बाकायदे इसको मैदान जहाद में भी तलवार उठाया है। औरतों को हजरत ग़ज़वे उहुद के अंदर इब्ने क़मिया ने जब तलवार चलाई थी तो आपको पता है कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जब उसने तलवार चलाई तो एक मुजाहिदा औरत ही थी हजरत उम्मे अम्मारा जो खड़ी हुई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए। नबी के पीछे उन्होंने अपनी तलवार पर इब्ने क़मिया के तरफ उसको रोका था। ये एक औरत ही थी, एक औरत ही थी। लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी यही और पांचों वक्त नमाजों में औरतों को मस्जिद के अंदर आने का इस्लाम ने हुक्म दिया। फरमाया ला तमनउ मा अल्लाह अनिल मसाजिद, ए लोगो अपनी औरतों को मस्जिद में आने से ना रोको, अपनी औरतों को मस्जिद में आने से ना रोको। ये तो आजकल के मुल्ली मुल्ला लोग हैं, अल्लाह इन्हें हिदायत का फरमाए, जिन्होंने बाकायदे अपने ऊपर हमारे मुल्कों के अंदर खासतौर से हमारे मुल्कों के अंदर ये बड़े मुल्लाने बड़े वो बनते हैं, परहेजगार बनते हैं। अपनी की बीवियां बेपर्दा घूमती हैं मार्केटों में, रिश्तेदारों में, नातेदारों में, शादियों में, ब्याहों में, हर जगह जा सकती है, औरत मस्जिद के अंदर नहीं जा सकती। फितना, अच्छा बेटा हर जगह फितना नहीं है, मस्जिद में आने से फितना, ये शैतान खुद फितना है खबीस, ये मौलवी खुद फितना है। और आज देखें कुफ्र ने इस नुक्ते को उठाया, हिंदुस्तान के अंदर पार्लियामेंट तक ले गया और वहां बाकायदे बहसें चल रही हैं और मौलवी खबीस मुंह बना करके बैठा हुआ है। इसने रोका है मस्जिद के अंदर, इस्लाम ने औरतों को आने से नहीं रोका है, मुल्लाओं ने रोका है, ये बातिल झूठे मक्कार अय्यार मौलवियों ने रोका है। कुरान और हदीस ने, कुरान और हदीस के मानने वाले उलमा ने हरगिज़ नहीं रोका है। आज भी उनकी मस्जिदों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह औरतें जाती हैं और वहां नमाजें अदा करती हैं, पांचों वक्त भी पढ़ती हैं, जुमे जुमे को भी हाजिर होती हैं, बल्कि ईद और बकरीद के अंदर भी दाखिल होती हैं। ये बक्कार और अय्यार और झूठे मौलवियों की फतवे हैं, ये फतवे हैं, ये इस्लाम नहीं है। याद रखो आज इस्लाम की बदनामी और रुसवाई का सबब ये भी बन रहे हैं, हर मकाम पर अपने अपने मसले, अपने अपने मजहब के नाम पर इस्लाम बना करके, इस्लाम का नाम लेकर के उनका अपना बनकर घर का बनाया हुआ मजहब होता है, उसे इस्लाम का लेबल लगाकर उम्मत मुस्लिमा के अंदर इसको फसाद के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। यखबीस अल्लाह ताला ऐसे मौलवियों के शर से और फितने से नबी की प्यारी उम्मत को महफूज रखे, और अल्लाह ऐसे मुल्लाओं को और ऐसे बातिल और शरपसंद अय्यार और मक्कार मौलवियों को, इस्लाम दुश्मन कुरान और सुन्नत दुश्मन मौलवियों को अल्लाह तबारक व तआला हिदायत अदा फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अज़ीज़ाने गिरामी, इस्लाम ने अपने ज़ेरे साया रहने वाली औरतों को भरपूर आजादी अता फरमाई। यही नहीं मस्जिद नबवी के अंदर अंसार की औरतें भी हाजिर हुआ करती थीं और मुहाजिरीन की भी औरतें हाजिर हुआ करती थीं, और आज भी मस्जिद हराम हरमैन शरीफैन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह औरतें हाजिर होती हैं, मर्द भी हाजिर होते हैं। बल्कि मबलकत सऊदी अरबिया, मैं तो कहता हूँ खलीज के जितने भी ममालिक अरब ममालिक में ज्यादा, हर जगह औरतें अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदों के अंदर उनके लिए खास मकाम होता है। यहाँ तक कि जो लोग सफर करने जाते हैं सऊदी अरब में, वो भी जानते हैं कि रोडों के ऊपर जो मस्जिदें बनी हुई हैं वहाँ भी औरतों के टॉयलेट और औरतों की सब मस्जिदें अलग, उसी के साथ कमरे अलग होते हैं और मर्दों के लिए बाकायदे नमाज पढ़ने की जगह मखसूस होती है। और हमारे मुल्कों में तो बड़े बड़े शहरों में मौजूद नहीं है, बड़े बड़े शहर मक्कार लोगों की मस्जिदें जो बनाए हुए हैं इस्लाम के नाम पर, इनकी मस्जिदों में औरतों के पढ़ने की जगह नहीं रखी गई है। इस्लाम हर मैदान में अरबी अदब में हजरत खंसा रजी अल्लाह तआला अन्हा उनके मर्सी मशहूर हैं शायरी के अंदर। औरंगजेब की बहन जहांगीर की बहन जो थी वो ज़ैबुन्निसा इस्लाम के अंदर शायरी के अंदर एक कमाल रखती थी। यही नहीं बल्कि उंदरुस की मशहूर मुहद्दिसा उम्मे सअद इल्म हदीस के अंदर एक दर्क रखती थी, एक पाए की आलिमा और मुहद्दिसा थी। यही नहीं लबाना जो कुर्तुबा के अंदर लबाना जो थी वो अलजबरा और हिसाब और मैथमेटिक्स की और माहिर समझी जाती थी और चुटकियों के अंदर हिसाब और किताब के मसलों को हल किया करती थी। यही नहीं बल्कि इस्लाम ने इमरजेंसी के हालात में औरत को क़यादत का भी हुक्म दिया है। जहां कोई मुसलमानों का
कोई भी ना हो तो वहां औरत भी खड़ी होकर के कयादत कर सकती है, जैसा कि आपको तारीख में मिलेगा कि हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जंगे जमल में बाकायदे कयादत फरमाई थी और तमाम लोगों के साथ मिलकर करके और मामले को हल करवाया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में आपको यह भी मिलेगा कि पर्दे के साथ खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने दोनों मियां बीवी, अल्लाहु अकबर, ये कमाल देखे मोहब्बत की, दोनों ने दौड़ भी लगाई थी एक मकाम पर। हजरत आयशा के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौड़ लगाई थी और एक दोबारा फिर दौड़ लगाई। उस मौके पर हजरत आयशा कहती हैं कि मैं हल्की फुल्की थी, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दौड़ में आगे निकल गई। कुछ दिनों के बाद खुद अल्लाह के नबी ने फरमाया चलो अब दौड़ लगाते हैं, तो मैं पीछे रह गई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे निकल गए और आपने फरमाया तिलका बितिलका, उसका बदला है जो तुम पहले मुझसे आगे निकली थी एक दफा, ये उसका बदला है आज मैं तुमसे आगे निकल गया। ये मोहब्बत का और बाहमी तौर पर औरत और बीवी की क्या है, ये आजादी का मतलब ये नहीं होता कि आप कपड़े निकाल करके घूमें और आप कहते हैं हम आजाद हैं, मेरी मर्जी, मैं जो चाहूं करूं, मैं कैसे करूं, मैं ऐसे रहूं, मैं वैसे रहूं, मैं ऐसे, या मैं अपनी बहन बेटियों को कुछ, ये आजादी इसको नहीं कहते, इसको बेहयाई कहते हैं, इसको बेगैरती कहते हैं। आजादी के कुछ उसूल हैं, आजादी के कुछ कायदे और कानून हैं। आजादी का लोग कहते हैं कि ये कानून से बालातर होकर के निजाम और सिस्टम को छोड़कर आदमी हैवान ही होता है जो जहां चाहता है खड़े होकर के पेशाब करता है, जहां चाहता है जिसकी खेत में मुंह मारता है, उसको ऐसे आजाद रहने वालों को जानवर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाँ, जो न किसी का घर देखता है न दर देखता है, जहां चाहता है कुत्ते की तरह घुस जाए, जैसे कुत्ता किसी के घर में घुस जाए, किसी के बर्तन में पानी पी ले, किसी के बर्तन में मुंह डाल ले, किसी जगह चला जाए, मस्जिद के अंदर चला जाए, घर के अंदर चला जाए, मदरसे के अंदर, वो कुत्ता होता है, वो इंसान नहीं होता। इंसान के लिए आजादी ये नहीं कहलाती। इंसान के लिए आप कपड़ा पहने हुए हैं, क्या आपको कोई गुलाम कहेगा कि जनाब आप कपड़े के गुलाम हैं? नहीं, ऐसा भी हो सकता है। अगर आपको यही आजादी मतलूब है कि आप नंगे रहें, तो आप जो कपड़ा पहने हैं ये भी गुलामियत की दलील है। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अगर ये कहा जाए, हरगिज़ नहीं, बल्कि आज आजादी के नाम पर औरतों को की बेइज्जती की जाती है, बेहुरमती की जाती है। आज के मॉडर्न दौर में हम कहते हैं यूरोप अमेरिका की बात करते हैं, अरे यूरोप अमेरिका से ज्यादा हमारे मुल्कों के अंदर बेगैरती और बेहयाई वहीं से आई है या लोगों ने ली है। यूरोप अमेरिका के अंदर हर चीज गलत नहीं है, बहुत सारी चीजें बहुत अच्छी हैं जो हमारे मुल्कों में नहीं पाई जाती, उनको हम क्यों नहीं अपनाते हैं? उनकी हुकूमतें, उनके उनके कायदे और उनके कानून, उनके रूल, उनकी तरह से उसूल और कायदे और अखलाक और जो कुछ भी उनके पास मौजूद है, अच्छाइयां मौजूद है, उसे हम हासिल नहीं करते। उनकी बुराइयां ला करके अपने मुल्कों के अंदर इम्पोर्ट करते हैं और ला करके उसके मुताबिक हम आजादी के नाम पर अमल करते हैं। अजीजाने गिरामी, आज जो तौहीन और जो बेइज्जती आजादी के नाम पर औरतों की इन यूरोपीय ममालिक में और या पूरी दुनिया के अंदर, यह समझ लें यूरोप ही अब नहीं रहा, तो दुनिया एक विलेज और एक गांव की तरह हो गई है। एक जमाना था जब हम कहते थे यूरोप अमेरिका कुछ नहीं, अब सब यूरोप अमेरिका का देखी देखा हर एतबार से, दीनी एतबार से, सियासी एतबार से, इक्तिसादी एतबार से, समाजी एतबार से, माशी एतबार से, हर एतबार से हर आदमी उन्हीं को आइडियल बना करके चलता है। यहां तक कि मुसलमान जिनके आइडियल खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जिनके आइडियल लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के नबी, अल्लाह के हबीब जिनके आइडियल और नमूना थे, सहाबे किराम जिनके आइडियल नमूना थे, आज मुस्लिम ममालिक के अंदर भी, मुसलमानों के अंदर भी वो आइडियल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिटता जा रहा है। लोग इस्लाम से दूर होते जा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कायदे और कानून और सिस्टम और उसूल जो बने हुए थे, बताए गए थे, आज जो है वो तमाम सब उसूल और ज़ाब्ते खत्म होते नजर आ रहे हैं। आज यूरोप अमेरिका ने कपड़े उतरवा कर आजादी का नाम लिया, औरतों के जिस्म से जब तक कपड़े ना उतार दिए जाए, कंपनियां हों, फैक्ट्रियां हों, तजारती चीजों के खरीदो फरोख्त की चीजें, तजारती चीजें, इसके अंदर भी औरत को बतौर खिलौना इस्तेमाल किया जाता, टके का साबुन भी औरत को नंगा करके और उड़िया करके और हौजों के अंदर और टबों के अंदर, अखबारों के अंदर, पोस्टरों के अंदर, खुद मोबाइल और टेलीविजनों के अंदर औरत के जिस्म को नंगा करके साबुन की एडवर्टाइज की जाती है, कपड़ों की एडवर्टाइज की जाती, जूते और चप्पलों की एडवर्टाइज, हर चीज पर। कोई भी तजारती अशिया ऐसी नहीं है जिनके ऊपर औरत के जिस्म से कपड़े उतरवा कर और उसे मार्केट के अंदर दाखिल किया जाता, एक खिलौना बनाया गया है औरत को। औरत ने इस फरेब और धोखे के नारे में आकर औरत जो है वो
घर से बाहर निकल गई, उसको कहा गया तू भी मर्दों के बराबर शाना बशाना काम करे। आज वो चक्की की तरह कंपनियों में, फैक्ट्रियों में जूते चटकाती फिरती है, अस्पतालों में बतौरे नर्स, होटलों के अंदर रिसेप्शन, होटलों के अंदर बाकायदे चादर बिस्तरे बेड तक बदलने के लिए औरत को इस्तेमाल किया जाता है। जहां अकेला आदमी किसी होटल में ठहरता है, बड़े से बड़े होटल में जाके देखिए या छोटे से छोटे होटल में भी औरत को इस्तेमाल किया जाता है। वो अंदर आती है बाकायदे बेड और आपके चीजें उठाकर वो होटल में उसको वहां इस्तेमाल किया जाता है और न जाने कहां कहां इस्तेमाल होती है। वो आप हजरात हमसे ज्यादा बेहतर समझते हैं। होटलों में, रिसेप्शनों पर, जहां कहीं भी आप देख ले, ये इसमें बिना तफरीक पूरी दुनिया के अंदर बाकायदे औरत को टिकटिंग के लिए एयरपोर्टों के ऊपर और जनाब यानी हॉस्पिटलों के अंदर बतौर नर्स के नाम पर, हवाई जहाजों के ऊपर एयर होस्टेस के नाम पर, और इसी तरह थिएटरों के अंदर, सिनेमा हॉलों के अंदर, और इसी तरह अदाकारी के नाम पर, कल्चर के नाम पर, तहजीब के नाम पर, इसी तरह जराए अबलाग के अंदर बहैसियत अनाउंसर, एंकर के नाम पर, अनाउंसर के नाम पर, रिपोर्टर के नाम पर वो अपनी खुबरुई और अपनी दिलफरेब मुस्कुराहटें और अपनी शीरी आवाज से लोगों की हवस का निगाह, लोगों की हवस का शिकार बन रही, हवस निगाह का शिकार बन रही हैं। ये औरतें बाकायदे इनको इस्तेमाल किया जाता है किसके नाम पर? आजादी के नाम पर। अजीजाने गिरानी, पोस्टर, अखबारात, जराइद, वेबसाइट्स या जहां कहीं भी देख लें आप, हर जगह औरत को नंगे तौर पर मर्द की हवस निगाही जो है उसे बिल्कुल उरिया और नंगा देखना चाहती है। यही नहीं बल्कि आज की फहाशी और उरियानियत, अल्लाह अकबर, पूरी दुनिया, यहां तक कि छोटे छोटे बच्चे भी वाकिफ हो चुके हैं, कहीं मिस वर्ल्ड के नाम पर, कहीं मिस यूनिवर्स के नाम पर, कहीं मिस अर्थ के नाम पर, जो औरतों को मुंतखब किया जाता है और कितने कितने मराहिल से उनको गुजारा जाता है। अऊज़ु बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, एक एक चीजें, हत्ता की शर्मगाहें तक इंची और टेप से नाप करके उन्हें मिस वर्ल्ड या मिस अर्थ या यूनिवर्सल का खिताब दिया जाता है। अस्तग़फिरुल्लाह, समझ में बात आ रही है यारो? ये दुनिया कहां से कहां पहुंच गई है आजादी के नाम पर, खिलवाड़ समझा हुआ है। और स्कूलों में, कॉलेजों में नचाया जाता है, गवाया जाता है औरतों को, रंग बिरंगे बच्चियों को, छोटे छोटे डांस के नाम पर, गाने के नाम पर, कल्चर के नाम पर, अदब के नाम पर, म्यूजिक बाकायदे उन्हें अभी से बुरिया तरीके से पेश किया जा रहा है। अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अगर यही इज्जत है औरतों की और यही तकरीब है तो ऐसी इज्जत और तकरीब को हम दूर से सलाम करें। ये इस्लाम नहीं है, ये इस्लाम नहीं है। याद रहे ये सब मामला औरत के साथ उस वक्त तक रखा जाता है जब तक उसके अंदर चमक रहती है, जब तक जवानी का गुरूर रहता है, सुरूर रहता है, जब तक जवानी रहती है तब तक ये तमाम सब चीजें उसके साथ होती हैं। जवानी ढलना शुरू होती है, ये बिल्कुल उसी तरह जैसे खजूर जब तक रुतब की हालत में रहती है, तरोताजा रहती है, सेब जब तक तरोताजा रहते हैं लोग उसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो खुश्क होते होते जब वो छुहारे बन जाएं या खुश्क होकर के एकदम बेकार, तो उन्हें, ऐसी औरतों को कोई नहीं पूछता इनकी, फिर इन्हें या तो खत्म कर दिया जाता है या तो ये तन्हाई की जिंदगी गुजार करके बर्बाद हो जाती हैं, मिट जाती हैं, इनका कोई पूछने वाला नहीं रहता है। ये फूल उस वक्त तक गुलशिता में रहता है जब तक उसकी चमक दमक रहती है, जब ये चमक और दमक मात पड़ जाती है तो ये काफिर माशरा, ये बदकार समाज और ये फासिद सोसाइटी उसे मक्खी जिस तरह दूध से निकाल करके फेंक दी जाती है, ऐसे ही इन औरतों को फेंक दिया जाता है और वो अकेली अपने घर में या किसी के रहम करम पर कसपुरसी की हालत में इसी तरह से इस दुनिया को खत्म चली जाती है। यह है आज़ादी निस्वा की हकीकत जो नहायत ही कड़वी है। इसके बरक्स इस्लाम, अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लाम के अंदर माँ का, माँ के नाम पर कद्र है, बेटी के नाम पर इज्जत, बहू के नाम पर इज्जत, बहन के नाम पर इज्जत, हर जगह औरत इज्जत। यहाँ तक कि इस्लाम ने माँ के कदमों के नीचे, औरत के कदमों के नीचे जन्नत भी करार दिया है। यह है इस्लाम। इसलिए अजीजाने गिरामी, यूरोप भी आज वो इस्लामी निज़ाम और सिस्टम को देख करके वो भी आज ये कहने पे मजबूर हैं कि वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सिस्टम और जो निज़ाम अपने मानने वालों को दिया है और उसमें औरत को हर शोबे ज़िंदगी में वो हकूक हासिल हो गए हैं जो 20वीं सदी में एक तालीम याफ्ता क्रिश्चन या ईसाई औरत को भी हासिल नहीं है, इस तरक्की याफ्ता दौर में जो आज औरत को हासिल है। इसलिए मेरी बहनों और मेरी माओं से, और आप भी बहन वाले हैं, बेटी वाले हैं, माँ वाले हैं,
आपकी हमारी सबकी जिम्मेदारी है कि आज इस आवाज को अपने घरों में कम से कम अपनी औरतों को, अपनी बेटियों को, अपने बेटियों को, अपनी बहुओं को, अपनी माओं को समझाइए और उन्हें पर्दा करवाइए, आजादी के नाम पर उनकी इज्जत और आबरू लटवाइए कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर। आज वो सब कुछ होता है जो तवायफें चकलों और जिना के अड्डों पर करती हैं, बल्कि उससे भी बदतरीन हाल कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के हॉस्टलों में होता है, जिन्हें आप कहते हैं कि हमारी बेटी हमारी बहन कॉलेज में जा रही है, फलाने पढ़ रही है, ठिकाना पढ़ रही है, वो पढ़ रही है। हम नहीं कहते कि ये पढ़ना पढ़ाना हराम है, ना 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 ना, ये सब जायज है, लेकिन उसूल के साथ, कायदे के साथ, हिजाब के साथ। आप इतने बड़े बड़े मुल्कों के मालिक हैं, क्या औरतों की अलग यूनिवर्सिटियां नहीं बना सकते? क्या मर्दों की अलग यूनिवर्सिटियां नहीं बना सकते? कैसे सऊदी अरब के अंदर है, यहां माशाल्लाह औरतें अलग यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं, अलग कॉलेज पढ़ती, मर्द अलग यूनिवर्सिटी और कॉलेज में पढ़ते हैं। हमारे मुल्कों के अंदर मुसलमान हैं, बड़े बड़े ज़कात और सदक़ात निकालते हैं, लेकिन ऐसा ऐसा तसव्वुर कहीं मौजूद नहीं है। बड़े बड़े मुल्कों के मालिक हैं, सब मर्द औरत सब पढ़ते हैं, उसी के अंदर सब कुछ होता है, जनाकारियां, बदकारियां, अय्याशियां, और उसको छुपाने के लिए एक से एक चीजें, एक से एक हथियार और एक से चीजें मौजूद हैं समाज और माजरे के अंदर, मेडिसिन के अंदर दवाएं खा खा करके जनाकारियां बदकारियां करवाती। बाप समझता है मेरी बेटी डॉक्टर बन रही, इंजीनियर बन रही, कर रही है, कोई बॉयफ्रेंड बनाता है, कोई गर्लफ्रेंड बनाता है, फ्रेंड के नाम पर आजकल आजादी के नाम पर जनाकारियां और बदकारियां कर रहे हैं। वैलेंटाइन डे अभी गया है, इसमें न जाने क्या क्या हुआ है, अल्लाह अकबर, अल्लाह ही सबसे बेहतर जानता है। बहरा ये लानत जिनाकारों की, बदकारों की आज उम्मत के ऊपर आ रही है। इसलिए आज हमारी जिम्मेदारी बहसियत मुसलमान, हम आपके जमीर को बेदार करना चाहते हैं, आपकी गैरत और हमीयत को जगाना चाहते हैं और बतलाना चाहते हैं कि इस्लाम ने एक कानून रखा है, उसूल रखा है। इस्लाम के अंदर इख्तलाफ औरत और मर्द का बाहमी तौर पर मिलाप ये भी, बल्कि यहां तक कि इस्लाम में यह भी हराम करार दिया गया कि अगर शादीशुदा मर्दों के साथ उसका भाई रहता है तो इस्लाम ने कहा अलहम अलमौत, देवर तो मौत होता है, उससे भी पर्दा करना है। और औरत अच्छी तरह से जानती है कि अपनी हिफाजत अपना पर्दा किस तरह से कर सकती है ऐसे माहौल में भी। इसी मबलकत सऊदी अरबिया के अंदर औरतें देखिए सहराओं के अंदर बकरियां चराती हैं, बिजनेस भी करती हैं, मार्केटों में भी बैठी हैं। कहीं कोई फसाद नजर आ रहा है आपको? बजाहिर अंदर क्या होता है वो अल्लाह बेहतर जानता है, हमें उसका पता नहीं है, लेकिन जो जाहिरी तौर पर हम देख रहे हैं, अब तो औरत माशाल्लाह यहां पे ड्राइविंग भी करने लगी, इसकी भी इजाजत दे दी गई। ये आजादी कब है? अल्लाह अकबर, सब हिजाब पर्दे के साथ और एहतियात के साथ पूरा काम औरत सियासत भी कर सकती है, कयादत भी कर सकती है, सब कर सकती है, इस्लाम में उसको आजादी है, लेकिन उसके वसूल और जाब्ते और कायदे। अल्लामा इकबाल ने कहा था कि तालीम औरतों की जरूरी तो है मगर, तालीम औरतों की जरूरी तो है मगर, शमय खाना हो वो महफिल की परी ना हो। महफिलों की परी बनने के लिए इस्लाम ने तालीम को जायज नहीं करार दिया है, क्या आप महफिल की परी बने? इसलिए अजीजान गिरामी आपसे अर्ज है, दरखास्त है, और हम सबसे, हम सबको चाहिए कि ऐसे फितने के दौर में जिस रास्ते पर आप चल रहे हो, यह कांटों से भरा हुआ रास्ता जन्नत का रास्ता है, लेकिन इसमें आपको बड़े एहतियात के साथ, जिम्मेदारी के साथ आपको जन्नत के इस रास्ते को तय करना है। अल्लाह अज़्ज़वजल हमें और आपको कहने और सुनने जात तो अमल की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह अज़्ज़वजल हमारी बहू बेटियों की इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमाए और उन्हें इस्लाम की समझ अता फरमाए, और इस्लाम की इस नेमत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को, हमारे नौजवानों औरतों को, लड़कियों को, मर्दों को, स्टूडेंट्स को, तालिबा को, तालिबात को, बच्चों को, सबको, बहू को, बेटियों को, सबको इस इस्लाम के निज़ाम और कानून को पढ़ने और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआन अज़ीम व रफ़अनी व इय्याकुम बिल آيات الذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجمل وأتم وأعظم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.